जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल अतुल टेक बाजार में। दोस्तों यहाँ पे आपको पता ही होगा कि 18 अगस्त को दो फ़ोन Realme की तरफ से लॉन्च होने वाले हैं, Realme C12 और Realme 15। और Realme 15 जो है इंडोनेशिया में पहले ही लॉन्च हो चुका था। तो यहाँ पे Realme C15 के जो स्पेसिफिकेशन है, जो प्राइस है, सभी को यहाँ पे पता ही है। बट यहाँ पे कंफ्यूजन था Realme C12 के रिगार्डिंग। और Realme C12 में जो है फीचर्स क्या होने वाले, क्या इसकी प्राइसिंग होने वाली है, कौन सा इसमें प्रोसेसर होने वाला है, ये अभी सस्पेंस बना हुआ था। बट यहाँ पे मैं इस वीडियो में आपको क्लियरली ऑफिशियली बताने वाला हूँ कि Realme C12 के क्या स्पेसिफिकेशन होने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर से आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, साथ ही साथ ऑल नोटिफिकेशन बटन को भी टैप कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत से आ जाए। तो चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। जैसा कि दोस्तों Realme C15 इंडोनेशिया में पहले लॉन्च हो गया था, वैसे ही स्पेसिफिकेशन जो है Realme C12 के भी पहले से ही निकल के आया। ये जो वीडियो है Realme इंडोनेशिया में यहाँ पे लॉन्च हो चुका है वीडियो, और Realme C12 के रिगार्डिंग यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में देखने को मिल जाएगी। तो जैसे आप देख सकते हो 6000 mAh की बैटरी यहाँ पे देखने को मिलती है, ट्रिपल कैमरे आपको रेयर देखने को मिलते हैं जिसमें आपको 13+2+2 मेगापिक्सल के कैमरे देखने को मिलेंगे। और सबसे बड़ा जो यहाँ पे सस्पेंस था प्रोसेसर को, तो आप देख सकते हो MediaTek G35 वाला प्रोसेसर देखने को मिलने वाला। जी हाँ दोस्तों, वही प्रोसेसर आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है जो कि Realme C11 में देखने को मिलता था, Realme C15 में देखने को मिलता था, C12 में भी आपको MediaTek G35 वाला प्रोसेसर देखने को मिलेगा। और यहाँ पे 6000 mAh की बैटरी भी आपको देखने को मिलेगी। बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन था कि P35 प्रोसेसर आने वाला है, बट यहाँ पे G35 प्रोसेसर ही आने वाला है। तो Realme C12 जो है यहाँ पे इंडिया में लॉन्च होने वाला है 18 अगस्त को। और अब यहाँ पे फटाफट से बात कर लेते हैं प्राइस कितना होगा। तो प्राइस जो है यहाँ पे आपको पता ही होगा, Realme C11 जो लॉन्च हुआ था उसमें आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं देखने को मिलता था, 5000 mAh की बैटरी देखने को मिलती थी, और रेयर में आपको 2 कैमरे देखने को मिलते थे। बट यहाँ पे आपको ट्रिपल रेयर कैमरे देखने को मिलेंगे, 6000 mAh की बैटरी, G35 वाला प्रोसेसर, और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको रेयर में देखने को मिल जाएगा। तो इसके हिसाब से जो प्राइसिंग Realme C11 की थी 7500 रुपये, तो यहाँ पे दोस्तों जो Realme C12 की प्राइसिंग होने वाली है वो 1000 प्लस होने वाली है। मीन्स यहाँ पे Realme C12 जो लॉन्च होगा, इसका जो बेस वेरिएंट यहाँ पे लॉन्च होगा वो यहाँ पे 8500 की रेंज में लॉन्च होगा। और ये जो मोबाइल है 18 अगस्त को आपको देखने को मिल जाए। तो ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन Realme C12 के रिगार्डिंग। और यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग दोस्तों नहीं मिलने वाली, फास्ट चार्जिंग जो है Realme C15 में ही मिलने वाली है। Realme के रिगार्डिंग और भी क्वेश्चन आपके माइंड में होंगे, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से पूछेगा, या फिर टेलीग्राम ग्रुप का ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों बोलते रहिए वंदे मातरम।